मैं उसे भूल नहीं पाई, बस चुप हो गए। फ़र्क बहुत छोटा लगता है, पर सच यही है कि भूलना और चुप हो जाना एक जैसा नहीं होता। भूलने में इंसान आगे बढ़ जाता है, लेकिन चुप होने में वहीं रुक जाता है, उसी जगह जहां आखिरी बार उम्मीद थी। मैं भी आगे बढ़ने का नाटक करती रही, मुस्कुराती रही, सामान्य दिखने की कोशिश करती रही, लेकिन अंदर कहीं वो सब वैसा ही था जैसा उसने छोड़ा था। मैं इसलिए चुप नहीं हुई कि दर्द कम था, बल्कि इसलिए चुप हुई क्योंकि हर बार बोलने पर जवाब नहीं मिला। जब बार बार समझ आता है कि आपकी बात किसी तक पहुंच ही नहीं रही, तो इंसान धीरे धीरे अपनी आवाज़ बचाने लगता है। मैंने भी वही किया, सवाल करना छोड़ा, शिकायतें दबा दी और अपने ही दिल से बहस करना शुरू कर दिया कि शायद अब कुछ कहने की ज़रूरत नहीं। मैं उसे भूल नहीं पाई क्योंकि कुछ लोग यादों में नहीं, आदतों में बस जाते हैं। सुबह की पहली सोच, रात की आखिरी फिक्र और दिन भर की छोटी छोटी चीज़ों में उनकी मौजूदगी बनी रहती है। ऐसे लोग दिमाग से नहीं, दिल से जुड़े होते हैं, और दिल से जुड़े लोग अचानक गायब नहीं होते, बस धीरे धीरे दर्द बन जाते हैं। चुप होना आसान नहीं था, चुप होना मजबूरी बन गया था। हर बार जब दिल भर आता था, मैंने खुद को समझाया कि अब क्या फ़ायदा, जब सामने वाला सुनना ही नहीं चाहता तो बोलना खुद को और ज़्यादा थकाने जैसा होता है। इसलिए मैंने अपनी तकलीफ़ को शब्द नहीं दिए, बस अंदर ही अंदर सहती चली गई। सबसे ज़्यादा तकलीफ़ तब होती है जब लोग समझते हैं कि आप मजबूत हो गए हो। उन्हें क्या पता कि मजबूती नहीं, बस थकान है। वो थकान जो बार बार टूटने के बाद आती है, वो थकान जिसमें इंसान रोता भी नहीं, शिकायत भी नहीं करता, बस खामोशी ओढ़ लेता है। मैं उसे भूल नहीं पाई क्योंकि कुछ रिश्ते ख़त्म होकर भी ख़त्म नहीं होते, वो सवाल बनकर रह जाते हैं। अगर मैंने उस दिन कह दिया होता तो क्या होता? अगर उसने थोड़ा समझा होता तो क्या बदल जाता? यही सवाल इंसान को आगे बढ़ने नहीं देते, बस चुप रहने पर मजबूर कर देते हैं। आज भी कभी कभी दिल करता है कि सब कह दूं, हर वो बात जो अधूरी रह गई थी, पर अब समझ आ गया है कि हर बात हर वक्त नहीं कही जाती। कुछ बातें समय पर ना कही जाएं तो फिर खामोशी ही उनका सही जवाब बन जाती है। मैं उसे भूल नहीं पाई, बस चुप हो गई, और शायद यही मेरी सबसे बड़ी सच्चाई है, क्योंकि भूलना मेरे बस में नहीं था, लेकिन चुप रहना मैंने खुद चुना, ताकि कम से कम दर्द को रोज़ रोज़ शब्दों में जीना न पड़े।